हेलो। तो आज मैं आई हूँ एक शॉर्ट इन्फॉर्मेटिव वीडियो के साथ और जो टॉपिक है वो डेंटल टर्म में हम उसको ब्रुक्सिज्म या टीथ क्लिंचिंग बोलते हैं और नॉर्मल बोलचाल की भाषा में हम उसको दांत पीसना या दांत किटकिटाना बोलते हैं। ये बच्चों में भी हो सकता है, बड़ों में भी हो सकता है। इसका मेन कारण क्या होता है? सबसे पहला कारण है स्ट्रेस। दूसरा कारण है स्लीप डिसऑर्डर। अगर किसी को है, अगर एंटी डिप्रेसेंट चल रहा है तो कुछ एंटी डिप्रेसेंट का ये साइड इफेक्ट भी हो सकता है। अब हम बात करते हैं कि दांतों पे इसका क्या असर होता है। तो ये हमारे जॉ पेन को हो सकता है हमारा इसका, और हमारे टीथ लूज हो सकते हैं, सेंसिटिविटी हो सकता है, गम्स में पेन हो सकता है। तो इन फ्यूचर ये काफी ज्यादा हानिकारक हो सकता है अगर हम इसको टाइमली करेक्ट नहीं करें या फिर इसको रीच नहीं करें। अब इसका ट्रीटमेंट क्या है? तो ट्रीटमेंट में यूजुअली हम एक नाइट गार्ड देते हैं पेशेंट को, जो कि उसको रात को पहन के सोना होता है। ये फर्दर डैमेज से दांतों को बचाता है। लेकिन अगर डैमेज काफी ज्यादा हो चुका है तो फर्स्टली और हम उसको करेक्ट करते हैं और उसके बाद हम टीथ गार्ड देते हैं। अगर पेशेंट का सीवियर केस है टीथ क्लेंचिंग का, तो एक मसल रिलैक्सेंट भी देना होता है जो कि रात को लेना होता है और फिर टीथ गार्ड लगाना होता है। थैंक यू।